अरे भैया, अब ये कोड वापस नहीं आना चाहिए। मत आना भाई, मत आना। ब्रेक पे पैर दबा दिया है मैंने, गाड़ी स्लो हो गई है। इंजन की स्पीड, ओहो, जब भी इंजन की स्पीड कम होती है ये कोड हमेशा आ जाता है, स्विच ऑफ इंजन। अब क्या गाड़ी साइड पे लगा दूँ? भाई ये तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो गया, लगता है चला गया। लेकिन जैसी गाड़ी आइडलिंग पे आ रही है ये कोड फिर से आ जा रहा है। ये देखो, ऑयल का लाइट आ गया इसके अंदर। हेलो दोस्तों, कैसे सारे आप लोग। और हमारे सामने है ऑडी A4 1.8 TFSI मल्टीट्रॉनिक गियर बॉक्स है इसके अंदर, CVT, जो कि 8 गियर बदलता है। और इसके अंदर कुछ इश्यूज़ आए हुए हैं जो हम रिजॉल्व करने वाले हैं। स्कैनर पे भी हम इसको स्कैन करने वाले हैं। और इसमें चेक इंजन लाइट आ रही है, गाड़ी लेट स्टार्ट हो रही है, और साथ ही साथ इसमें अब ऑयल का लाइट भी आ रहा है, यानी ऑयल पंप का भी इशू इसके अंदर हो सकता है। तो हम लोग चेक करेंगे कि इसके अंदर ऐसा क्यों हो रहा है और सारे प्रॉब्लम को रिजॉल्व करेंगे। और एंड में हमारी चेक इंजन लाइट हमें चली जानी चाहिए ताकि ये गाड़ी ठीक से चल सके। चलो इसका बोनेट खोलते हैं और देखते हैं। ये इंजन है इसका, और यहाँ पे हमें इसका ये जो टाई नंबर है ये खोलना पड़ेगा। ये जो बोल्ट्स हैं, रेडिएटर, हम इसका पूरा बाहर निकालेंगे। और ये सब निकालने के बाद नीचे से हम इसका जो ऑयल चैम्बर है ये भी ओपन करने वाले हैं। चलिए इसमें अब चाबी लगाते हैं और देखते हैं ये गाड़ी कैसे स्टार्ट होने में प्रॉब्लम दे रही है और लेट स्टार्ट कैसे हो रही है। तो ब्रेक दबाया और एक बार स्टार्ट करके देखेंगे इसको। काफ़ी सारे इसके ऊपर इश्यूज आ रहे हैं। ये देखिए, स्टार्टर घूम रहा है और ये इतनी लेट स्टार्ट हुई। तो ये जो स्टार्टिंग इशू है ये इसके टाइमिंग के कारण भी आ सकता है। तो इसमें कई सारे इश्यूज हो सकते हैं। तो हमें देखना है कि ये टाइमिंग की वजह से आ रहा है या ये ऑयल पंप की वजह से आ रहा है या इसकी चेन स्ट्रेच हो गई है। हमें जो एक्चुअल इशू है इसका फाइंड आउट करना पड़ेगा, क्योंकि ये गाड़ी काफ़ी गराजेज में जाके आ चुकी है। ये गाड़ी की लाइव रीडिंग हम लोगों ने स्कैनर से ली हुई है, जो कि गाड़ी चलते हुए आई है। और ये इससे हमें काफ़ी कुछ पता चला है गाड़ी के बारे में। साथ ही साथ ये इसके एरर कोड्स हैं जो हमें अपेयर हुए हैं स्कैनर के ऊपर। तो भाई हम लोगों ने खोल लिया है इसको सामने से पूरी तरह से, और ये इसका वेरिएबल वोल्ट टाइमिंग सामने से सारा कुछ तामझाम निकालने के बाद ऑयल चैम्बर का एक्सेस हमें एकदम अच्छे से हो गया है। तो हम इसे अब ओपन कर सकते हैं और देख सकते हैं ऑयल पंप में कोई प्रॉब्लम है क्या। यह है मेन पुली जो कि खुलने में काफ़ी तकलीफ देगी, और हम इसे खोलेंगे ज़रूर। ये मेन पुली निकलने के बाद में टाइमिंग कवर आसानी से निकल जाएगा। तो अब हम पहले मेन पुली खोलते हैं और फिर निकालेंगे टाइमिंग कवर को बाहर, जिससे हमें पता चलेगा गाड़ी की टाइमिंग ऑफ हुई है या नहीं। साथ ही साथ भाइयों, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं और भी ज़्यादा टेक्निकल वीडियोस लेके आने वाला हूँ। हमारी मेन पुली खुल चुकी है। अब हम निकालेंगे इसका टाइमिंग कवर जो कि अटक रहा है। देखते हैं, अब ये पाइप थोड़ा ऊपर लेके निकालते हैं, जो कि पाइप इसमें फंस रहा होगा। ऑयल लेवल का पाइप है ये, और ये निकल गया टाइमिंग कवर। हमें दिखाई दे रहा है टेंशनर और टाइमिंग सब कुछ, और हम इसे अब अच्छे से देख सकते हैं कि कहाँ पे टाइमिंग ऑफ हुई है गाड़ी की। तो चलिए थोड़ा पास से देखेंगे इसको। ये नीचे वाली चेन है जो कि ऑयल पंप को जाती है। ये देखिए टाइमिंग जो है इसकी, ये भैया हो चुकी है ऑफ। ये देखिए 1 टूथ ऑफ टाइमिंग कहेंगे हम इसको। इसको एक गोल्डन के साथ में होना चाहिए, जो कि ये मार्किंग्स है, गोल्डन टीथ जो है उसके साथ होनी चाहिए। नीचे हम बैलेंसर की देख लेते हैं, ये सही है। और इसके बाद में हम देखेंगे ये कैसे करेक्ट है। ओके, राइट वाली देखेंगे, राइट वाली देखेंगे, इस पे भी मार्क करेक्ट है। तो बैलेंसर की टाइमिंग तो सही लग रही है, सिर्फ जो मेन इंजन टाइमिंग है वो बिगड़ गई है। हमें दोनों टाइमिंग की इम्पोर्टेंस पता है और हमें इसका ध्यान रखना चाहिए, नहीं तो हमारा इंजन अच्छे से नहीं चलेगा। तो भाइयों, हम लोग ने टाइमिंग कर ली अब इसकी सही। अब देखिए, और टाइमिंग चेंज भी हमने इसकी चेंज कर दी, जो ओरिजिनल डाल दी टाइमिंग चेंज इसके अंदर। और ये मार्किंग देखिए बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट है, जैसे होनी चाहिए। नीचे के बैलेंसर की भी मार्किंग आप देखेंगे तो जो मार्किंग होनी चाहिए उसी के साथ में
हमने टाइम कर दी है। तो टाइमिंग अब इसकी परफेक्ट लग चुकी है और टेंशनर हम लोगों ने इसका चेंज कर दिया है, क्योंकि इन गाड़ियों को अब अपडेटेड टेंशनर आता है जो कि इसकी टाइमिंग को लूज़ नहीं होने देता। तो भाइयों मैंने इसका खोल लिया है ऑयल चैम्बर और ये नीचे से हमें दिखाई दे रहा है इसका ऑयल पंप और ये पिकअप ट्यूब है इसकी जो कि हमें क्लीन करनी पड़ेगी। ये इसका है ऑयल चैम्बर जो कि हमने साफ़ कर लिया है। ये इसका अंदर वाला हिस्सा एकदम अच्छे से साफ़ किया जिसके अंदर काफ़ी स्लज निकला। ये इसकी पिकअप ट्यूब है जो कि हमें साफ़ करनी पड़ेगी। अंदर जब हमने इसका एकदम कीन ऑब्जर्वेशन किया तो हमें पता चला कि इसमें काफ़ी सारी गंदगी बैठी हुई है जो कि पुराना रबर सीलेंट लगा हुआ था ऑयल चैम्बर पे, वो इसके अंदर आ गया है। लोग इन गाड़ियों में रबर सीलेंट यूज़ करते हैं लीकेजेस को छिपाने के लिए और रोकने के लिए, लेकिन ये ठीक नहीं है क्योंकि ये रबर सीलेंट बाद में ऑयल चैम्बर में कहीं से ना कहीं से आ जाता है और इसकी ज़्यादा मात्रा में यूज़ करने से भी ये इंजन में गिर सकता है। इसके इंजन में गिरने से ये पिकअप ट्यूब को ब्लॉक कर देता है क्योंकि ऑयल चैम्बर में बैठता है और हाई हीट के कारण धीरे धीरे स्लज पैदा करने लग जाता है। तो मैकेनिक्स को गैस्केट्स यूज़ करनी चाहिए जो कि इन गाड़ी के लिए आती है। हम लोग कुछ पैसा बचाने के लिए छोटी छोटी चीज़ें यूज़ कर लेते हैं, सस्ती चीज़ें यूज़ कर लेते हैं, लेकिन बाद में हमारा पूरा इंजन इन चीज़ों की वजह से ख़राब हो जाता है। ये डिब्रीज़ इसके अंदर निकली है पिकअप ट्यूब के अंदर, ये आप देख रहे हैं सारी की सारी सीलेंट है और पुराने मैकेनिक ने डाली हुई चीज़ें एडिशनली जो कि होनी नहीं चाहिए ऑयल चैम्बर में या पिकअप ट्यूब में। इसका मतलब जो ऑयल पंप है ऑयल उठाएगा ही नहीं। ये सारा जो मैंने अपने हाथों से निकाला है इसको पूरा गंदा था ये। तो ये सब निकालने के बाद में हम आशा करते हैं कि वापस जब हम इसे लगाएंगे तो ये ऑयल पिकअप अच्छे से करेगा और हमारी जो ऑयल की लाइट आ रही है वो चली जाएगी। स्विच ऑफ द इंजन, पार्क द कार, ये एरर चली जाएगी। तो दोस्तों हम लोगों ने सारा इंजन फिर से जोड़ लिया है, रेडिएटर फिक्स कर दिया है, सब फिक्स कर दिया है और ऑयल पंप भी लगा दिया हम लोगों ने साफ़ करके अंदर से। अब इसको स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं और ये जल्दी स्टार्ट होती है क्या वो देखते हैं, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट द कार और ये देखिए एकदम फटाक से स्टार्ट हो गई है गाड़ी, बिल्कुल हाफ सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो गई है, बिल्कुल प्रॉब्लम ही नहीं हुई कुछ। अब हम इसका टेस्ट ड्राइव लेंगे और देखेंगे ये इशू वापस से रीअपेयर होता है क्या। फिर से ये इशू नहीं आना चाहिए और अगर आया तो हम इसको फिर से डायग्नोस करेंगे। बाहर जाके एक बार इंजन को देखते हैं कि कैसा चल रहा है। तो चलिए फिर इसकी टेस्ट ड्राइव लेते हैं और देखते हैं वापस से स्क्रीन पे कोई एरर अपेयर हो रही है या नहीं हो रही है, इंजन ठीक से चल रहा है या नहीं चल रहा है। और भाइयों गाड़ी एकदम सही चल रही है। स्पीडोमीटर पे मत जाइए, गाड़ी का स्पीडोमीटर अभी बंद है, हम उसको ज़रूर देखेंगे बाद में। मेन प्रॉब्लम हमारी है कि हमें ऑयल लाइट नहीं आना चाहिए और गाड़ी जल्दी स्टार्ट होनी चाहिए। गाड़ी तो जल्दी स्टार्ट हो रही है और ऑयल लाइट भी नहीं आ रहा है। गाड़ी मैंने नियर अबाउट 73 किलोमीटर चला रही है अभी। आपने पहले देखा होगा कि 42 पे थी, फिर मैंने थोड़ा वीडियो को थोड़ा सा आगे भगाया ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने। और आप लोग बिलीव नहीं करेंगे दोस्तों, ओनर ने इसके ऊपर नियर अबाउट 1,70,000 रुपीज़ खर्चा किया है और उसके बावजूद भी उसको रिज़ल्ट्स नहीं मिले थे। और हमने कुछ भी खर्चा नहीं किया है इस गाड़ी के अंदर और हमें रिज़ल्ट्स मिले हैं। आप प्रॉपर डायग्नोसिस प्रोसीजर फॉलो करेंगे तो आपको ज़रूर रिज़ल्ट मिलेगा इन गाड़ियों में। मैंने जर्मनी में काफ़ी काम किया इन गाड़ियों के ऊपर जब मैं वहाँ पर था। अगर गलत डायग्नोसिस हुए तो पूरी गाड़ी स्क्रैप करनी पड़ती है। तो फिर दोस्तों अगर आपके पास में ये गाड़ियाँ हैं ऑडी, BMW, मर्सिडीज़ और अब इस तरह की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं सारे कमेंट्स रेगुलरली पढ़ता हूँ। ऑटोमोटिव फीवर को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो सभी दोस्तों को इसे शेयर कीजिए जो इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, या फिर मैकेनिक भाई दोस्त हैं मेरे वो भी इस वीडियो को देखें और अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि वो इस तरह की प्रॉब्लम्स को आगे और ना फेस करें। इस वीडियो को फॉलो कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली वीडियोस को देखिए। हम सारी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करेंगे इन गाड़ियों की। आज के लिए बाय बाय, थैंक यू।